हेलो बच्चों, हाउ आर यू। आज फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल लर्न विद गौरव सर में। बच्चों, आज मैं क्लास 10 से जुड़ी हुई केमिस्ट्री की कुछ एक्सपेरिमेंट आपके सामने करने वाला हूं। ध्यान से आपको समझना है वन बाय वन। ठीक है, सबसे पहले हम करने क्या वाले हैं, कंसंट्रेट एसिड को हम डाइल्यूट करने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, लिटमस टेस्ट करने वाले हैं, और उसके बाद हम कहीं ना कहीं पॉप साउंड H2 की चेक करने वाले हैं, और ये इक्वेशन के थ्रू। ठीक है, आइए समझते हैं वन बाय वन। सबसे पहले हमारे पास हमने लिया है HCl जो कि कंसंट्रेट फॉर्म में है। हम इसको डाइल्यूट फॉर्म में बनाएंगे। तो कैसे बनाना है, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले हमने लिया क्या है, 100 ml इसमें वाटर लिया है। ठीक है, उसका 1/10 यानी आपको केवल 10 ml क्या लेना है, एसिड लेना है। ठीक है, तो हमने इसमें 10 ml हम लेने वाले हैं एसिड। ठीक है, एसिड लिया इसमें, और धीरे धीरे हम इसको मिक्स करेंगे। धीरे धीरे हम वाटर में, ध्यान करना, वाटर को एसिड में मिक्स नहीं करेंगे, धीरे धीरे वाटर में कहीं ना कहीं हम एसिड को मिक्स करने वाले हैं। और स्टिक से इसको रोटेट करते रहें। ठीक है, स्टिक से इसको रोटेट करते रहें ताकि एक जगह पे कहीं ना कहीं इकट्ठा ना हो। तो इस तरह से बच्चे लोग हमने इसको डाइल्यूट फॉर्म में लग दिया। तो पहला टास्क हमारा पूरा हो गया है। हमने इसको एक कंसंट्रेट एसिड जो HCl है उसको हमने कन्वर्ट किया डाइल्यूट फॉर्म के अंदर। ठीक है, अब हम लिटमस टेस्ट करने वाले हैं, और लिटमस टेस्ट में हम क्या करने वाले हैं, हम ब्लू पेपर लेंगे और चेक करेंगे, इसके रेड होने का हम इंतजार करने वाले हैं। ठीक है, तो इसके एसिड होने की संतुष्टि भी हमें इजीली वैसे हो जाएगी। ठीक है, तो ये हमारे पास लिटमस पेपर, और देखिए जरा, आप देख पा रहे हो बच्चों, देखो। ठीक है, ब्लू था, ये रेड पे कन्वर्ट हो गया। ठीक है, तो यहां तक बात आपकी समझ में आई होगी। ठीक है, अब हम ये इक्वेशन के थ्रू कहीं ना कहीं पॉप साउंड चेक करेंगे हाइड्रोजन गैस की। तो आइए, बड़े मजेदार होने वाला है आगे का सीन। चलिए, तो मैं क्या लेता हूं, सबसे पहले जिंक मेटल हमारे पास है। मैं इस डाइल्यूट जो है फॉर्म के अंदर यहां डाल रहा हूं, उसके अंदर HCl के। ठीक है, अब इसके रिएक्ट होने का हम थोड़ा वेट करते हैं। हम देख पा रहे हैं कि इजीली वैसे आप देख पा रहे होंगे कि रिएक्शन स्टार्ट हो गई है। ठीक है, रिएक्शन स्टार्ट हो गई है। अब मैं इसको, इस एसिड को, डाइल्यूट एसिड को इस टेस्ट ट्यूब में ले लेता हूं। ठीक है, और थोड़ा और इसमें हम मिक्स कर लेते हैं मेटल। ठीक है, देखो बच्चों, आप ध्यान से देख पा रहे हो कि रिएक्शंस बिल्कुल हो गई है यहाँ पर स्टार्ट अच्छे से। और ये देखो, हाइड्रोजन गैस के बुलबुले कहीं ना कहीं स्टार्ट आपको दिख रहे होंगे यहाँ पे। थोड़ा टाइम इसको रिएक्शन होने में लगेगा, उसका थोड़ा सा वेट करते हैं। ठीक है, अब मैं इसमें हाइड्रोजन गैस को चेक करने के लिए अपने एक स्टूडेंट को बुलाऊंगा, और वो इसको चेक करेंगे पॉप साउंड के साथ। आइए, आ जाओ भाई। देख पा रहे हो बच्चों, देखो। ठीक है, चल भाई, देखा बच्चा लोग, पॉप साउंड आई। दोबारा से चेक करना चाहेंगे, देखिए दोबारा। देखा बच्चा, लेकिन थोड़ा एक्सपेरिमेंट रिस्की है, घर पर इसको ना करें, और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें और हमसे जुड़े रहें। हमारे ऑफलाइन सेंटर में या ऑनलाइन अगर प्लेटफॉर्म पे आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, जुड़ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं। फ्री ऑफ नोट्स अगर आपको किसी भी क्लास के चाहिए तो वहां पे अपलोड कर दिए गए हैं, आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं।